हेलो फ्रेंड्स, अगर आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही तो आपने इसका इग्निशन ऑन करके छोड़ना है। फ्रेंड्स, आपने ये फ्यूज बॉक्स खोलना है इतना करके और इस तरह रखना है आपने। ये देखिए, ये रिले के ऑप्शन दे रखे हैं इसके अंदर। ये जो रिले है एसटी की, ये आपने निकालनी है यहाँ से। फ्रेंड्स, ये रिले निकाल ली हमने। ये जो ये दो ऑप्शन देख रहे हो आप, ये पिन, ये वाली जो पिन है, ये दो, इनमें एक छोटा सा तार लेना है, इस टाइप का तार, और इस तरह टच कर देना है इनके अंदर। ये देखिए गाड़ी स्टार्ट हो गई।